बंदरों की दुनिया बहुत शोरगुल भरी होती है। दिन भर कूदना, उछलना, पत्ते तोड़ना, झूले झूलना और सबसे ज्यादा शरारत करना। लेकिन एक बंदर ऐसा था जो सबसे अलग था। उसका नाम था मीको। मीको छोटा था, नन्हा था, पर जितना छोटा था उतना ही जिद्दी भी। वो दिन भर खेलता, दौड़ता, टहनियों पर उल्टा लटकता और केले चुरा कर भागता। लेकिन जैसे ही रात आती और पूरा जंगल चुप हो जाता, सारे जानवर सोने लगते। मीको तब भी नहीं सोता। सो जाओ मीको, उसकी मम्मा बंदरी बार बार कहती। नहीं मम्मा, मुझे नींद नहीं आती, अभी तो खेलने का मन है, वो झूला झूलते हुए कहता। नींद बहुत जरूरी है मीको, मम्मा समझाती। मैं जंगल का सबसे बहादुर बंदर हूँ, मुझे नींद की जरूरत नहीं। मीको अपनी छोटी सी छाती ठोंकता। मम्मा थक कर चुप हो जाती और मीको धीरे धीरे अपनी आंखों के नीचे काले घेरे बना लेता, पर सोता फिर भी नहीं। फिर एक रात कुछ अजीब हुआ। मीको झूले पर बैठा था, चांद चमक रहा था, सारे जानवर सो रहे थे। तभी हवा में एक मधुर सी घंटी बजी। टिंग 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 टिंग। मीको ने ऊपर देखा। एक नीला झिलमिलाता तारा धीरे धीरे जमीन पर उतर रहा था। तारे से एक सीढ़ी निकली और उस पर उतर कर आई एक जादुई प्राणी। चमकीले बाल, पंखों वाली पूंछ और नींद से बनी टोपी पहने। नाम था स्लीपा, सपनों की रखवाली करने वाली। तुम मीको हो? स्लीपा ने पूछा। हाँ, मीको हैरान होकर बोला। तुम कौन हो? मैं नींद की परी नहीं, मैं हूँ नींद का रक्षक, और तुम्हारी वजह से एक बड़ी गड़बड़ हो गई है। मेरी वजह से? मीको ने आंखें मिचमिचाई। हाँ, हर बच्चा या जानवर जब नहीं सोता तो उसके सपने अधूरे रह जाते हैं, और वो अधूरे सपने नींद की नदी को गंदा कर देते हैं। सपनों की नदी? मीको चौंका। हाँ, स्लीपा ने कहा, जो पूरी दुनिया में मीठे सपने पहुंचाती है। ओह, मीको थोड़ा झेंप गया। अब तुम्हें चलना होगा मेरे साथ, अपनी नींद के सपनों को बचाने। मीको ने बिना सोचे सीढ़ी चढ़ी और दोनों उड़ चले तारों की दिशा में। ऊपर पहुंचे तो दिखा एक चमचमाती नदी, जिसकी धारें नीली और गुलाबी थी, पर एक हिस्सा काला पड़ चुका था। उसमें भंवरें थीं और आवाजें अजीब सी थीं। ये क्या हो गया? मीको डर गया। यही तो है अधूरी नींद का असर, स्लीपा बोला, और ये तुम्हारे सपनों का हिस्सा है। तो मैं क्या करूं? मीको ने पूछा। तुम्हें 3 सोने के फूल लाने होंगे, एक नींद की गुफा से, एक सपनों की पहाड़ी से, और एक भूल भुलैया वाले बगीचे से। मैं कर सकता हूँ, मीको जोश में बोला। पहला पड़ाव था नींद की गुफा। अंदर अंधेरा था, लेकिन दीवारों से लोरियां गूंज रही थी। मीको धीमे धीमे अंदर गया, एकदम शांत, और फिर खर्राट, एक सोता हुआ दानव। उसके हाथ में था सोने का पहला फूल। मीको रेंगता हुआ पास गया, लेकिन तभी उसकी पूंछ फिसली। धप, दानव हिला। कौन है? वो गरजा। मीको जल्दी से उसकी नाक में एक पंखा घुमा दिया और दानव फिर से सो गया। मीको फूल लेकर भागा। दूसरी जगह थी सपनों की पहाड़ी। यहाँ पर हवा में तैरते थे झूठे सपने जो भ्रम फैलाते थे। मीको जैसे ही चढ़ा उसे देखा। एक पहाड़ केले से बना है। वो दौड़ा, पर गिर गया, क्योंकि वो सपना झूठा था। सच क्या है? उसने पूछा। तभी एक नन्ही तितली आई और कान में बोली, सच्चे सपने दिल से दिखते हैं। मीको ने आंखें बंद की, दिल से सोचा, और देखा एक छोटा पौधा जिसमें असली सोने का फूल था। वो मुस्कुराया और फूल तोड़ लिया। अब तीसरा और आखिरी पड़ाव था भूल भुलैया वाला बगीचा। यहाँ रास्ते खुद ब खुद बदल जाते थे। मीको घंटों घूमता रहा, हर बार वही झाड़ी, वही मोड़। अब मैं नहीं निकल पाऊंगा। वो बैठ गया, लेकिन तभी याद आया, मम्मा हमेशा कहती हैं, अगर तुम थक जाओ तो बस थोड़ा सो लो। मीको ने आंखें बंद की, और जैसे ही उसने एक प्यारी सी जम्हाई ली, हाँ, रास्ते अपने आप सीधे हो गए, और सामने था तीसरा फूल। मीको ने तीनों फूल स्लीपा को दिए। अब नदी को छुओ, स्लीपा बोला। मीको ने धीरे से हाथ रखा, और वो तीनों फूल नदी में घुल गए। काले रंग की धारें गुलाबी हो गईं, सपनों की लहरें वापस आने लगी, सारा आकाश चमक उठा। अब तुम तैयार हो, स्लीपा बोला, एक प्यारे से गहरे नींद वाले सफर के लिए। मीको ने मुस्कुराकर कहा, अब मैं रोज सोया करूंगा, ताकि मेरे सपने कहीं खो न जाए। अगले ही पल मीको की आंखें खुली। वो अपने झूले पर था, मम्मा पास में बैठी थी। अब सो जाओ मीको। मीको ने बिना बहस किए तकिया सीधा किया, चादर ओढ़ी और कहा, शुभ रात्रि मम्मा, और फिर वो सो गया, पहली बार पूरी मुस्कान के साथ।